उसके बाद हमें जो फैन में मिलता है वो कबूतर का टट्टी मिल रहा है। बताइए ये कैसे जगह स्टोर किया गया उसका कंपनी वालों ने आपने, बताइए। यहाँ पे कबूतर का टट्टी हमें रिव्यू करने के टाइम में मिलना था। ये तो इससे आपका रिव्यू खराब हो रहा है। कबूतर का ही है ना ये कुछ और है। हमें भैया आइंस्टाइन नहीं बनना, हमें कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना, इसलिए हम उस कबूतर की टट्टी को ही छोड़ देंगे और इस रैपर को खोलेंगे। तो इस फैन में टेपिंग काफ़ी अच्छे तरीके से किया होता है, इसे हमें खोलने में 2 मिनट का टाइम लग गया। बात करते हैं इसके अंदर में, तो ये हमें कुछ वारंटी कार्ड मिल, जो कि ये भी 2 साल का वारंटी में है।